कैमरा में कैद 3 सबसे अजीबोगरीब भूत। लास्ट वाल को देखकर तुम्हें रात में नींद नहीं आएगी। द मिडनाइट मैसेंजर। इस लड़की की मदर किसी वजह से बीमार हो जाती है और इसको अलग रूम में रखा जाता है और आप यकीन नहीं मानोगे उस रूम में रात को क्या क्या होता है। और इस वीडियो में जैसी आवाजें आ रही हैं, उससे देखकर लगता है कि ये किसी से बातें कर रही हो। और जब बाद में पूछा गया तो ये आवाजें उसकी मरी हुई लड़की की थी जो कई साल पहले मर चुकी है।